महाराष्ट्राचे गृहमंत्री हे यूजलेस आहेत असा संजय राजाराम राऊतनी सकाळी उल्लेख केला त्याला स्वतःच्या मालक उद्धव ठाकरे हा स्पाइनलेस आहे हे त्याला अजूनपर्यंत दिसलेलं नाही मराठा आरक्षण आणि ओबीसी आरक्षणावर अजूनपर्यंत थेट यांची काय भूमिका आहे ही पाडण्याची या लोकांना हिंमत नाहीये आणि दुसऱ्यांना युजलेस बनवण्याच्या अगोदर बोलण्याच्या अगोदर तुझा मालक उद्धव ठाकरे किती मोठा स्पाइनलेस आहे याचा पहिला तू अंदाज घे के, शहा च्या केस मध्ये जेवढी सरकारने कारवाई केली ता तुझ्या महाविकास आघाडीच्या सरकारने कधीच दाखवली नसती अगर तेवढीच प्रामाणिकतेने दिशा साल्यान आणि सुशांत सिंग राजपूत ते केसाची कारवाई झाली असती तर आज आदित्य ठाकरे जेलमध्ये असता वीर शाह च दुसरं रूप हे आदित्य ठाकरे आहे तीच प्रवृत्ती आहे त्यावेळी पण हे दोन्ही खून दिशा सालेन आणि सुशांत सिंग राजपूत चे खून लोकांनी लपवले आणि म्हणून हा पेंगुईन बाहेर वळवळ करतोय गोठा वर्ली मध्ये जाऊन खुनाचा गुन्हा दाखल करा अशी बोलण्याची हिम्मत करतोय आणि स्वतःचे हात दिशा सालिया आणि सुशांत सिंगच्या खुनात बरबटलेले आहेत ते ह्याला दिसत नाही तेव्हा सगळे विटनेस गायब केले सीसीटीव्ही फुटेज डिलीट केला केस पूर्ण पद्धतीने दाबली कमिशनर वर दबाव टाकला वडील मुख्यमंत्री होते म्हणून आणि आता मिर शाह ला आता तीनशे दोन दाखल करा या अगोदर

जिसका खुद का लीडर उद्धव ठाकरे ये स्पाइनलेस है वो दूसरे को यूजलेस बोलने का हिम्मत भी वो करे नहीं क्योंकि महाविकास आघाड़ी की सर की सरकार जब भी थी महाविकास आघाड़ी की सरकार जब भी थी तो ये मीर शाह के केस में जिस तरीके से आदित्य ठाकरे बहुत बड़ा खून का इल्जाम उनके ऊपर लगाए कलम उनके ऊपर लगाए ये जो मांग कर रहे है। मीर शाह का बड़ा भाई ये आदित्य ठाकरे गोई प्रवृत्ति है जिस तरीके से सुशांत सिंह राजपूत और दिशा सालियन केस में इन्होंने केस को दबाया विटनेस को गायब किया सीसीटीवी डिलीट किया वो सारी चीजें हमारे महायुति के सरकार में हो नहीं रही है मीर शाह को कड़क से कड़क कार्रवाई होने वाली है उसके ऊपर सजा लगाई गई है हमारी वो जो बहन वो एक्सीडेंट में गुजर गई उसको न्याय देने का काम हमारी महायुति के सरकार ने किया मगर वही न्याय दिशा सालियान को ये महाविकास आघाड़ी के वक्त क्यों नहीं मिला ये सवाल मुझे आदित्य ठाकरे को यह पूछना है परिषद चुनाव होने वाला है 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 का कहना नंबर हमारे पास आपका एक ठीक है वो अभी उनको उतना तो बोलना ही पड़ेगा वरना महाविकास आघाड़ी की दुकान भी बंद करनी पड़ेगी ना खुद कैसे बोलेंगे कि खुद के आमदार खुद के खुद के जो विधायक है वो क्रॉस वोटिंग करने वाले हो कैसे खुद कहेंगे नाना पटोली जी को मैं कहूंगा कि उन्होंने महाराष्ट्र को और सबको जवाब देना चाहिए कि उनका एमसीए का फॉर्म वो कल क्यों नहीं भर पाए किसका उनको फोन गया था मेरे हिसाब से फॉर्म भरने के पहले जो मेरे पास मालूम है कि उद्धव ठाकरे का उनको फोन गया था कि तुम फॉर्म भरो मत पवार साहब से बात कर लो और फिर पवार साहब से उनका संपर्क भी हुआ नहीं इस तरीके का अपमान अगर कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोली जी का होता होगा तो कांग्रेस ने इस बारे में सोचना चाहिए एक साधा एक एम का चुनाव लड़ाने की, की भी ताकत उद्धव ठाकरे और शरद पवार गुट अगर नाना पटोली के पीछे खड़ी नहीं कर सकते तो फिर कांग्रेस किस हिसाब से महाविकास आघाड़ी में खड़ी है इसके बारे में सोचना चाहिए ऐसा तो है सबसे बड़ा बाल बुद्धि तो उनका राहुल गांधी है जिसका प्रदर्शन इस बार संसद में हम लोग को अच्छी तरीके से हुआ जो प्रधानमंत्री को आज विश्व में इतना मान है बड़े से बड़े राष्ट्रपति और राष्ट्र अध्यक्ष उनका मान करते हैं सम्मान करते हैं उनको इस तरीके सा का शब्द इस्तेमाल करना हे काँग्रेस के मानसिकता का प्रदर्शन करताय करताय काना पटोलेजीने प्रामाणिकतेने सांगावं ते त्यांना एम सी फॉर्म त्यांनी का भरला नाही ते तिथपर्यंत गेलेले सगळी फॉर्म ची तयारी करून त्यांना मातोश्री वरून फोन आला नव्हता का उद्धव ठाकरेनी विरोध केला नव्हता का याच उत्तर नाना पटोलेजींनी द्यावं अगर त्यांना नाही द्यायचं असेल तर माझ्याकडे काही पुरावे आणि आहेत ते देतील का भूषण पाटीलचा विटने पाटील चा फीएचा नाना पटोलेजींनी पूर्ण तयारी केलेली एमसीएचा अध्यक्षपद लढण्याचं तर उद्धव ठाकरेनी का विरोध केला पवार साहेबांच्या नावाचा वापर कसा केला गेला, गेला। जसा मराठा आरक्षणाच्या बैठकीमध्ये जे काही प्रकरण घडलं आणि त्याच्यामध्ये विरोधी पक्ष लोक आले नाहीत तिथे पण शेवटचा फोन हा कोणाचा गेलेला सीडीआर तपासा मात कलानगरच्या परिश्रमातून फोन गेला नव्हता का बैटे की त्या बैठकीला जाऊ नका आरक्षणाच्या याच उत्तर तरी द्यावं डर नहीं है हम लोग हमको थोड़ा होटल के बिजनेस की भी चिंता है तो हमें ऐसा लगता है कि हम थोड़ा होटल के मालकों को थोड़ा मदद करना चाहिए इसलिए हम लोग समाज सेवा कर रहे, के रहे, के तो, उनको फायदा के रहे के तो उनका कहने का उनका काम ही है ना वरना उनका दुकान ही बंद हो जाएगा ओ सर्वात मोटा स्पाइनलेस यानी यूजलेस प्राणी हा मातोश्रीचा तिसऱ्या माळ्यावर बसला आजकाल त्याचा मुलगा अंबानींच्या लग्नामध्ये नाचतोय त्याच्या मोठा स्पाइनलेस आणि युजलेस प्राणी माणूस पण म्हणत नाही प्राणी महाराष्ट्रात भेटू शकत नाही ठीक ऐसा आहे की भी आय एस के ऊपर अगर होगी तो उसके ऊपर हमारी सरकार कार्रवाई करेगी ना कोई भी लॉ के बड़ा नहीं है कायदे से बड़ा कोई नहीं है और जिसने कुछ भी गलत किया रहेगा रूल के बाहर जाके काम किया उसके ऊपर कार्रवाई होगी इसलिए वैयक्तिक जरूर हो सकता है मगर फिर महाराष्ट्र के सामने आके गुजराती समाज को गाली नहीं देना चाहिए अंबानी जी के साथ हमारा भी इस बहुत पुराना रिलेशन है सिर्फ उनके घर का रिलेशन नहीं हमारा भी रिलेशन है मगर हम लोग उनके घर पे जाके शादी में उनके साथ कंधे से कंधे मिला मिलाते मिला मिलाना और बाहर आके गुजराती समाज को ही गाली देना ऐसी गंदी हरकतें हम लोग करते नहीं है ऐसी नीच हरकतें हम लोग करते नहीं है यही फर्क है हम लोग में और उद्धव ठाकरे के फैमिली में